इतने में निकालूंगा तो ज़्यादा निकालेंगे, समझ गो। ले क्या हुआ भाई? ओह भाई पेन मैम कल ले लेना क्लास में, मैं बाहर जाऊंगी मैम 6 बजे के बाद इसकी भैंस दूध दिन देती है। और नंबर दियो अपनी भैंस को। भैंस कैसे फ़ोन कर सकती है मैम? ये लॉजिकल बातें कर रहा है। इस बात पे तो निकाल दो मैम। ज़्यादा भी स्कूल नहीं मारी तेरी भैंस। वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। बहुत धूप के नीचे व्लॉग बना रहा हूँ भाई। आज गाड़ियाँ गई थी तो मन में वो वाली रील चल रही थी जो आजकल फेमस नहीं हो रही, जो भी है। तो भाई अरे यहाँ पे बढ़िया आ रहा है। तब मैंने अब टायर देखा भाई, टायर फटा फटा है। अब पहले टायर डलवाना है, फिर कुछ करना है, मतलब वो पंचर लगवाना है, फिर जा पाएंगे। पता नहीं पंचर है, फटा है। फिर कल मैंने एक टाइम पे थोड़ी तेज़ कर दी थी गाड़ी, तो मैं सोच रहा हूँ उस चक्कर में फट रह गया वो। मतलब मैंने कुछ तेज़ सी मोड़ दी थी, हल्की सी खिसकी थी गाड़ी, मतलब हल्की सी ड्रिफ्ट नहीं कहते, वो हो गई थी। तो उस चक्कर में भाई ये फट रह गया, और टायर में दिक्कत आ जाएगी। अब बहन अपना ऑटो से आ गई, मैं पहले गाड़ी पर कुछ काम करूँ। मेरी भी 11:30 से होती है, 12 बज रहे लैब। वाली पंचर भी धूप बेकार होगी। 12:30 हो गए, 11:30 की लैब थी और सटासट जा रहा हूँ। और अगर लैब वैसे तो अटेंडेंस मेरी हर बार ऐसी लगी है, लेट पहुँच गई, पर आज वैलिड रीजन है लेट क्यों हुआ हूँ, पर वो मानेगा थोड़ी मेरी मास्टर। गार्ड ने यार अंदर ना गुजरने दी गाड़ी, और पैदल जाना पड़ रहा भाई धूप में। और असाइनमेंट देनी है, अब बिल्कुल उस साइड जाना मुझे, घूम के 1-8 किलोमीटर का चक्कर आराम से पैदल जा रहा हूँ। लोग कह रहे हैं कि 2 बजे के बाद कभी भी आ जाओ, तब घुसा देंगे। मेरे सिस्टम समझना है 2 बजे के बाद का क्या सीन है ये भैया। जैसे मैं कहता वैलिड रीजन है मेरे पे, पर सर कहेगा तेरे 1.5 घंटे लग गए, वैलिड रीजन है तो अब देखते हैं क्या कहनी है। भाई लैब वैब होगी, पसीना आ रहा है धड़ाधड़। और अब जा रहा हूँ गाड़ी में वापस। दोस्त भी नहीं आया, थोड़ी देर बाद आएगा। मतलब बहुत गर्मी, दिमाग ख़राब सा हो रहा है आज, तो पता नहीं क्या हो रहा है। कि आज बैरिकेटिंग सी पता ना क्या तगड़ी हो रही, कहीं से भी ना जान दे रहा आज तो। और वैसे तो जान देते हैं, आज पता ना क्या हो गया भाई। यहाँ से ही बैग ले रहा हूँ, यहाँ भी बैरिकेटिंग हो रही बहुत तगड़ी, इनकी ऐसी की तैसी। चल भाई सर ने पेपर लिया और पेपर में हम कुछ भी ना लिख पाए। ये चीटिंग कर रहे थे, सर ने पकड़ लिया। फ़ोन कहाँ ले रहे हो भाई? अब मैं नीचे सरका दिया। नहीं सर दे देगा जो भी है। अब ये जा रही हैं, चले मंशू। उलाकूंगा नहीं, चले चलना ना फिर यहीं से ही आएगा। आया नज़ारा होगा। आ जा, कहाँ लग रहा है? अब गाड़ी चोरी होगी। वो घड़ी तो भी आज हिमांशु आ गया है यहाँ साथ। भाई आज हम टेस्ट में टेस्ट दियो, मास्टर ने 7 क्वेश्चन दिए, जिसमें तो एक भी ना छोड़ के आएगा भाई। बाहर के अंदर पूरी कॉपी खाली पड़ी है भाई, और क्लास भी करी ना है। अब जा रहे हैं हम, घूम के आएंगे, थोड़ी बहुत बिरयानी खाने जा रहे हैं बाहर। हम देख रहे हैं बिरयानी मिल जाए तो चल पल्ली और बैठ सीख तो ले। रुक जा, ये वैसे ना खुले, ये युवराज वाली ना भाई, ये थोड़ी सी सेफ्टी के लिए हाथ से खोलनी पड़े भाई। आजा यहाँ से, तो खोल भी चल रही है। पीछे वाली क्या करेगा? बैग रखूंगा यार, तो यहाँ फेंक देना है साड़ी।
तुम्हें तो फॉर्च्यूनर की आदत होगी गाइस। गेट अटक गया। रुक जा। अब ठीक है। तुम्हें तो फॉर्च्यूनर की आदत होगी, तुम तो बड़े आदमी हो। बड़े आदमी। छोटी सी में कहाँ मजे आ रहे हैं तुम्हें? तो युवराज की में बैठो सीधे। ओह, सारे काम ये भी करती है, घर चलना फिरना, एसी पेसी। लेकिन बस इतनी कमी थोड़ी है डिजायर और फॉर्च्यूनर लीडर। इतना ज्यादा डिफरेंस कोई है भाई। ले तो बिरयानी वगैरह रहे थे पर मिली ना कोई बिरयानी थी, तो अब ये जूस वूस ले रहे हैं। तो गाड़ी चढ़ा कर ले आया भाई। बिरयानी तो मिली ना, अब जूस पी रहे हैं। जरा मैं गाड़ी पीछे खड़ी थी तब आगे लिया। बिरयानी के लिए रोक रखी थी। ओके, तैने कर दी गाड़ी पार। तो तेरी खिड़की खोल ना, खिड़की खोल। घुमाया बस भाई बस थोड़ा सा आगे से काम है। बैग लेके आना है। बैग? हाँ हे बुला लो भाई, बैग लिया पैदल जाओ, गाड़ी ना जाओगे। रास्ता न करवा के तो मान जाऊंगा। क्या मान जाएगी तू? इनको कॉल करवाना, उनका नंबर है क्या? कर फोन करो उन पर, थोड़ा सा काम है। अरे फिर छोटे से काम के लिए क्या फोन करूँ? छोटा सा काम पूछ ले, जानते हैं थोड़ी देर। भैया 10 मिनट का काम है, सब आ रहे हैं। भाई फाइनली गाड़ी खड़ी है आपकी यहाँ पे। हम आगे बढ़ा उससे अंदर की तरफ, एक बैरिकेड में हल्की जगह थी, हम बढ़ गए कहीं और से। गार्ड देख रहा था कहीं और, हम ऐसे घुस गए। मिशन सक्सेसफुल। ओके, इतने में निकालूंगा तो ज़्यादा निकालेंगे, समझ लो। इसे दे निकालो। वो निकालो, साढ़े वो मारो। मैडम पकड़ क्या निकाल तो सही। आवाज निकाल। क्या हुआ भाई? फिर बचाइए उसने। मैम इसे कभी कभी लगती है बस। गेमिंग पे निकालो। ओह भाई टाइम हो गया। हिमांशु 3 2 एक सेकंड रुक जा। एक बोलियो। मैं कल ले लेना क्लास में। क्या करना है? मैम धार कार्ड नहीं है मैम 6 बजे के बाद इसकी भैंस दूध नहीं देती। यस मैम। क्या भाई? मैम छोड़ने तो मैं ही जाऊंगा। बाल्टी तो मेरे घर से आएगी। मैम बाल्टी तो ये देगा और सबके घर डिलीवरी होगी। Number of photon electrons are directly proportional to intensity of radiation.
वो नंबर दिया अपनी भैंस को। भैंस कैसे फोन कर सकती है मैम, ये लॉजिकल बातें कर रहा है। इस बात पे तो निकाल दो मैम। ज्यादा मिस कॉल नहीं मारी तेरी भैंस। थोड़ा बहुत वो हो रहा। तो भी कॉलेज तो मैं आ गया था, बट अब सॉरी घर तो मैं आ गया था कॉलेज से। मेरी बैटरी बंद हो गई थी बिल्कुल ही, मतलब 1% थी उसमें। थोड़ी बहुत रिकॉर्डिंग जो मैंने करी थी उसके बाद फूकी गई, मतलब बंद ही होगी बिल्कुल। तो उसके बाद मैं को घर आया था मम्मी और मम्मी की दोस्त को कॉलेज छोड़ने। अरे मंडी नहीं है, मंडी सब्जी वब्जी के लिए वहाँ छोड़ने गया। फिर खाना वाना खाया, मैं दोबारा जा रहा हूँ लेने। पर मैं थोड़ा बहुत अपना राउंड पाउंड से मार लूँगा। पूरा साइकिल वाला तो दिख ही ना रे भाई। अभी तीन गए, तीनों अगर मैं हल्का आ गया तो ठुकते। एक तो लाइट चमक रही सबकी तेज। एक कर्टेंस लगा रखे मैंने पूरा में, पीछे का भी थोड़ा दिक्कत हो रही है, पर इनसे कुछ मतलब नहीं है। कह रहे हैं ये तो मैं वैसे ही बोल रहा हूँ, क्योंकि कुछ भी ना। चलो पहले लेकर आते हैं। ओके।